हमें इस क्वेश्चन में गिवन है कोई ट्रेन, उसकी लेंथ 150 मीटर है एंड वो नॉर्थ की डायरेक्शन में एट स्पीड ऑफ 10 मीटर पर सेकेंड ट्रैवल कर रही है। एक बर्ड 5 मीटर पर सेकेंड से फ्लाई कर रही है पैरेलल टू द ट्रैक बट इन ऑपोजिट डायरेक्शन, मतलब टुवर्ड्स साउथ डायरेक्शन। सो बर्ड को कितना टाइम लगेगा इस ट्रेन को क्रॉस करने में, हमें वो कैलकुलेट करना है। सो इससे ये ट्रेन नॉर्थ के डायरेक्शन में ट्रैवल कर रही है सम स्पीड 10 मीटर पर सेकेंड। सो हम लिख सकते हैं वेलोसिटी ऑफ ट्रेन विद रिस्पेक्ट टू ग्राउंड, नॉर्थ के डायरेक्शन को पॉजिटिव मान लेते हैं, सो प्लस 10 मीटर पर सेकेंड। बर्ड गोइंग टूवर्ड्स साउथ एट 5 मीटर पर सेकेंड, सो नॉर्थ को पॉजिटिव माना, सो साउथ को नेगेटिव। सो वेलोसिटी ऑफ बर्ड विद रिस्पेक्ट टू ग्राउंड इज -5 मीटर पर सेकेंड। रिलेटिव वेलोसिटी सॉल्व करने के लिए अज्यूम करते हैं कि किसी एक ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी रेस्ट में हो जाए। जैसे ट्रेन अपवर्ड डायरेक्शन में मूव कर रही है 10 मीटर पर सेकेंड एंड बर्ड साउथ डायरेक्शन में एट 5 मीटर पर सेकेंड। सो बर्ड ट्रेन को क्रॉस करे, सो हम डिफाइन कर सकते हैं वेलोसिटी ऑफ बर्ड विद रिस्पेक्ट टू ट्रेन, जिसके रिस्पेक्ट में हमें कैलकुलेट करना होता है। अज्यूम करते हैं कि उसकी वेलोसिटी जीरो हो जाए। सो इस ट्रेन की वेलोसिटी को जीरो करने के लिए, इसको रेस्ट में बिहेव करने के लिए, क्योंकि हम विद रिस्पेक्ट टू ट्रेन कैलकुलेट कर रहे हैं, सो ट्रेन की वेलोसिटी को रेस्ट में करने के लिए हमें 10 उल्टी डायरेक्शन में ऐड करना पड़ेगा। जितना एडिशन हमने ट्रेन की वेलोसिटी में किया है उतनी ही वैल्यू हम बर्ड की वेलोसिटी में भी सेम डायरेक्शन में ऐड करते हैं, 10 मीटर पर सेकेंड। तो ट्रेन नाउ बिहेव्स टू बी एट रेस्ट एंड उसके रिस्पेक्ट में बर्ड की स्पीड 15 मीटर पर सेकेंड बिहेव करेगी टुवर्ड्स साउथ डायरेक्शन। अब बर्ड को डिस्टेंस कितना ट्रैवल करना है, जितना ट्रेन की लेंथ हो जाएगी। देयरफॉर टाइम टू क्रॉस ट्रेन इज डिस्टेंस बाय स्पीड। डिस्टेंस ट्रेन की दे रखी है 150 एंड स्पीड ऑफ बर्ड विद रिस्पेक्ट टू ट्रेन 15। तो ये टोटल वैल्यू आ जाएगी 10 सेकेंड्स। आप इस सिचुएशन को ऐसे भी समझ सकते हैं, वेलोसिटी ऑफ बर्ड विद रिस्पेक्ट टू ट्रेन, इसका रिलेशन होता है वेलोसिटी ऑफ बर्ड विद रिस्पेक्ट टू ग्राउंड माइनस वेलोसिटी ऑफ ट्रेन विद रिस्पेक्ट टू ग्राउंड। Velocity of bird with respect to ground is -5 and velocity of train with respect to ground is +10. So -10 and -5 -15 मीटर पर सेकेंड। यहाँ पे माइनस साइन साउथ की डायरेक्शन को डिफाइन कर रहे हैं। तो ये सेम सिचुएशन 15 मीटर पर सेकेंड हम मैथमेटिकली भी सॉल्व कर सकते हैं। सो ऑप्शन फर्स्ट इज करेक्ट।